हाय, मेरा नाम सैयद नदीम अहमद है। मेरी एज 25 ईयर्स है। मेरे फादर के नेक के और मदर के सायाटिका के प्रॉब्लम के लिए हम लोगों ने ओबैसर को कंसल्ट किया था, और मेरे फादर और मदर के ट्रीटमेंट के बाद जो रिकवरी थी उसको देखते हुए मैंने ओबैसर को अपने एंगर मैनेजमेंट के कोर्स के बारे में बताया जो चल रहा था साइकाइट्रिस्ट के पास। फिर ओबैसर ने मेरी ट्रीटमेंट शुरू की। अभी मेरी ट्रीटमेंट में 2 सेशन हुए हैं, जिसमें बॉडी का डिटॉक्सिकेशन हुआ है और थेरेपी हुई है। और बॉडी का डिटॉक्सिकेशन हुआ है तो हाँ, मुझे फ्रेश फील होता है। मुझे लगता है कि हाँ, बॉडी से कचरा निकल गया है। और और जो ट्रीटमेंट हुआ है उससे मुझे रात में बिना साइकाइट्रिस्ट की दवाई की नींद आती है और फ्रेश फील होता है। नींद अच्छी आती है, लंबी आती है। पहले नहीं आती थी। पहले साइकाइट्रिस्ट की दवाई खाओ, उसके बाद कुछ टाइम के बाद नींद आती थी। अब नींद बिना दवाई के भी आती है। तो प्रोग्रेस है। थैंक यू वैसे।